अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? तबीयत से ठीक है दोस्तों? काफ़ी दिनों के बाद आप लोगों को सेटअप की अपडेट देने लगा हूँ। एक्चुअली जो है ना बस न्यूली जॉब लगी है तो वहाँ पर के ज़्यादा बिज़ी हूँ तो सेटअप को टाइम भी दे पा रहा। अब्बू सेटअप को सँभाल रहे हैं, सुबह शाम दाना-शाना डालते हैं परिंदों को, इसलिए सेटअप की सूरत-हाल देख लें आप लोग। कंडीशन तो मचा पड़ा है, बस अब्बू जो है ना बुज़ुर्ग आदमी हैं तो सिर्फ़ आकर ना इनके दाना-पानी का बंदोबस्त कर देते हैं, वही मेरे लिए गनीमत है, वही उनकी बड़ी मेहरबानी नवाज़िश। ठीक हो गया। बाकी आप लोगों को अपडेट देते हैं परिंदों की माशाल्लाह से। ये जी मुर्गियाँ हैं, मुर्गियाँ अंडे उतार रही हैं माशाल्लाह से। अब पीक पे प्रोडक्शन जा रही है मेरी मुर्गियों की माशाल्लाह से। इधर ये हमारा सील मुर्गा अब काफ़ी कवर हो चुका है। एक एक आँख से जो है ना इसकी नज़र कमज़ोर हो चुकी है। देख रहा है लेकिन इतना ज़्यादा सही नज़र नहीं आता इसको एक आँख से। बाकी एक आँख इसकी फुली वर्क कर रही है। बस ये है कि फुली काना होने से बच गया है। और इधर हमारे चूज़े माशाल्लाह से ठीक हैं, 7 के 7 चूज़े हैं। मुर्गी इनको सही तरीके से सँभाल रही हैं, माशाल्लाह से ग्रोथ कर रहे हैं। देख लें आप लोग, खाना-शाना पड़ा हुआ है इनका और दाना-पानी मैंने अभी किया है। और इधर जी मुर्गा माशाल्लाह से पहले से काफ़ी ज़्यादा रिकवर कर चुका है, मुँह इसका साफ़ हो रहा है। बाकी हमारी ये चितरी मुर्गी जो है ना इंशाल्लाह 2-3 दिन के अंदर ना कुड़क हो जाएगी और इस मुर्गी ने भी अंडे देने शुरू कर दिए हैं। लेकिन अभी मुझे डर ये है कि मुर्गा बीमार रहा है तो फर्टिलिटी का इश्यू ना आए इसके अंडों के ऊपर। तो परेशानी मुझे ये है कि ये मुर्गा बीमार है तो पता नहीं सही तरीके से इसको क्रॉस करता है या नहीं करता, तो फर्टिलिटी का इशू ना आए। क्योंकि मुर्गी माशाल्लाह से आपके सामने है, बहुत ही क्वालिटी वाली मुर्गी है और इसके जो बच्चे हैं इस इलाके के साथ आने हैं वो बहुत ही कमाल किस्म के बच्चे आने वाले हैं। ठीक हो गया, बस दुआ कीजिएगा कि फर्टिलिटी आ जाए अंडों के अंदर। बाकी इधर जो हमारा नया जोड़ा है, ये ठीक है माशाल्लाह से, मुर्गी को काफ़ी क्रॉस-श्रोस कर रहा है, ठीक है। अब ज़ख्म-ज़ुख्म सारे ख़त्म हो गए और इसको नए शूज़ भी पहना दिए हैं जी हमने, ठीक हो गया, ताकि चंडी-शंडी का खतरा ना आए। और बाकी पता नहीं अब अंडा कब आता है, कब नहीं आता, क्रॉस तो डेली कर रहा होता है मुर्गी को। बाकी इधर जी हमारा चूज़ा गैंग है, चूज़ा गैंग माशाल्लाह से काफ़ी ठीक है, इनमें से 2 चूज़े ही तब मरे थे, उसके बाद तो अभी तक कोई बैड न्यूज़ नहीं है, सारे के सारे ठीक हैं। क्योंकि अब माशाल्लाह से मौसम भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो चुका है, डेली धूप निकल रही है, तो इनकी ग्रोथ भी सही जा रही है, इम्प्रूवमेंट है, माशाल्लाह से कोई बीमार-शिमार नहीं हो रहा। बाकी जी ये जो लकड़ी वाला केज है इसके अंदर कोई अपडेट नहीं है, इसके अंदर सिर्फ़ वो जो मुर्गा नीचे से लेकर आए थे हम सिल्की वाला वो है और ये छोटी सिल्की है, ठीक है, जो इसकी बेटी है। और बाकी ये गोल्डन मिसरी 3 मुर्गियाँ हैं, यहाँ पर 1 अंडा मिल रहा है इस मुर्गी का, ठीक हो गया, बाकी कोई इधर इम्प्रूवमेंट वगैरह नहीं है। आजकल ये है कि अब्बू सारी मुर्गियों को सुबह टाइम ही खोल देते हैं और इधर बाहर ही दाना-पानी उनका करवा देते हैं, ठीक हो गया। तो शाम को अगर मेरा टाइम मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो फिर शाम को भी वो बाहर ही दाना-पानी कर देते हैं। फिर सारी जो ये गोल्डन मिसरी हैं अपने-अपने केजेज़ में शाम के टाइम चली जाती हैं और फिर पर्दे वगैरह गिरा देते हैं, ठीक हो गया। तो यही अपडेट चल रही है आजकल और कोई इम्प्रूवमेंट नहीं आई। बाकी इंशाल्लाह जो है ना अंडे-शंडे इकट्ठे हो रहे हैं, 2-3 दिन तक जो है ना इनक्यूबेटर को ऑन करते हैं, वहाँ पर हम अपना नेक्स्ट हैच लगाते हैं। क्योंकि अब इनक्यूबेटर को ये ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि मौसम अब सही हो चुका है तो इनक्यूबेटर के अंदर अंडे ख़राब होने का खदशा नहीं होगा। क्योंकि जो शिद्दत की सर्दी थी उसके अंदर अगर हम अंडे रखते इनक्यूबेटर में और बिजली का बहुत ज़्यादा इशू आ रहा था, तो अगर बिजली चली जाती तो अंडे ख़राब हो सकते थे। तो अब जो है ना बिजली भी सही है, मौसम भी ठीक है क्योंकि सोलर वगैरह भी चल रहा है। तो अंडे हम हैच पर लगाएँगे इनक्यूबेटर के अंदर और इंशाल्लाह जो है ना ब्रीड लेंगे अच्छी खासी और आप लोगों को शो करवाएँगे सीलों के चूज़ों का और सिल्की के चूज़ों का। बाकी अंडे-शंडे बेच रहे हैं, थोड़ी-सी सेविंग-सेविंग कर रहे हैं, हो जाती है तो फिर इंशाल्लाह जो है ना कोई फैंसी मुर्गियाँ-शुर्गियाँ या सील मुर्गे-शुर्गे के पेयर लाएँगे। बाकी अभी जितना है उतना ही बेहतर है।